काश हमारे देश के हर सक्षम और संपन्न इंसान में ऐसी सोच होती तो शायद बहुत कम लोग भूख और प्यास से जूझते हैं। इतनी बड़ी शख्सियत होने के बावजूद अनन्या बिरला खुद राहत सामग्री बांटने के लिए लोगों के बीच पहुंची। किसी भी आपदा के समय जरूरतमंदों की मदद के लिए आगे आना ही इंसानियत है। मैं पहले इनकी खूबसूरती का फैन था और आज इनकी इंसानियत का भी फैन हो गया। असम के लोगों की मदद के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैम। उम्मीद है आपकी ये पहल और भी लोगों को मदद करने के लिए प्रेरित करेगा। इतिहास का ताज तो